अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मुग़ल बादशाह। आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक नई वीडियो देखने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट भी करें ताकि मैं नई आने वाली वीडियो आपको दिखा सकूं। तो चलिए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। मैं आपको बताता हूं कि आप अपनी आवाज़ को किस तरह इको में तब्दील कर सकते हैं। तो इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद अब हम चलते हैं अपनी वीडियो। तो आइए, सबसे पहले आपने जाना है अपने प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पे आपने लिखना है इको। इको लिखने के बाद ये वाला इको है। देखें, मैं आपको इसकी डिटेल चेक करवाता हूँ। 1 मिलियन डाउनलोड्स हैं और 4.1 ये देखें रेटिंग दिस ऐप है। इसको काफ़ी लोगों ने डाउनलोड किया हुआ है और काफ़ी लोग इसे यूज़ करें। 1 मिलियन इसकी रेटिंग है। चलते हैं, इंस्टॉल करते हैं। तो ये इंस्टॉल हो रहा है, हो गया इंस्टॉल। अब इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद मैं इसमें आपने जाना सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपने अपनी अपने इको इफ़ेक्ट ऑन करना। अब मैं बोलता हूँ फॉर एग्ज़ाम्पल, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो देखें इसमें माशाल्लाह किस तरह वॉइस बन चुकी है। अब चलते हैं वापस। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब मैं आऊँगा अगली नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।